Good morning. Happy Independence Day to each and everyone present here. Now we will have our traditional auspicious flag waving ceremony as a tribute to our motherland. So Father, please come. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्रविड़ उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मांगे गाहे तब जय गाथा जनगण मंगल गायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे भारत माता की जय भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम Almighty God, you are the light of faith and peace. Just as the sun expels the darkness and brings life on the earth. As a sign of welcoming Almighty God and to offer our praises to Him, let us light the lamp and worship Him who is the only true source of our freedom. Let us pray for peace. Almighty God, we thank you for this beautiful world and your divine love for us. Fill us with humility and civility towards each other and help us to overcome evil with good. Let us pray for the doctors, nurses, and health workers. God has blessed them with special medical knowledge and art of healing which make them special. During this pandemic, our dear doctors and health workers have worked day and night. Let us pray for soldiers. God, our Heavenly Father, we thank and give all the glory to you for blessing our country with great heroes who guard our borders day and night. Thank you, teachers. Now, a group of teachers are going to present prayer song which symbolizes the devotion towards God and nation. ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है आती है आंधियां तो कर उनका खैर मकदम आती है आंधी
जिस भारत की स्वतंत्रता की खातिर लोग हुए कुर्बान, उस भारत की तुम सदा बनाए रखना शान। इंडिपेंडेंस डे मार्क्स द एंड ऑफ ब्रिटिश रूल इन 1947 एंड द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ अ फ्री एंड इंडिपेंडेंट इंडियन नेशन। What do we mean by independence? Independence means to exist free. Independence means to be resourceful, to be able to adapt to any situation and satisfy your needs with what we have. It is to take responsibility for our action and deeds. Akhand Bharat, Swatantra Bharat, Sashakt Bharat, Swadhin Bharat, नमन भारत, नमन भारत। जय हिंद, जय भारत। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल जागृति टीचर टू वेलकम अवर चीफ गेस्ट। वेरी प्लेजेंट मॉर्निंग टू वन एंड ऑल हियर। आई फील वेरी डिलाइटेड टू हैव दिस अपॉर्चुनिटी टू वेलकम ऑल द गेस्ट ऑन दिस ऑस्पिशियस ओकेजन। I would like to welcome our Honorable Chief Guest, Reverend Father Sanjay Bharti, to our midst. Father Sanjay Bharti was ordained as a priest from Varanasi Diocese in 2015. He has worked as an assistant parish priest in Francispur. He has also worked as an assistant parish priest and vice principal in Azamgarh. At present, Father is the Vice Principal and Assistant Parish Priest in St. John's School, Maroli. Father is well known for his simplicity and God-gifted voice. He is a philanthropist and renders selfless services to the society. We are so honored to have him as the chief guest for this day. We are grateful to you, Father, for accepting our invitation. Wholeheartedly, we welcome you to this event of the day. We are pleased to welcome our respected Sister Lovely, the manager of the school. She had been principal in St. Joseph Convent School and St. Vyani High School, Tanda. At present, she is the bursar of society and one of the counselors. Thank you, sister, for your valuable presence. I extend a warm welcome to you, dear sister. I also welcome all the sisters, teachers, dear children, and each one of you. Welcome, everyone. Thank you. Thank you, Jagriti teacher. आज हम अपनी ज़मीन पर स्वतंत्र आबोहवा में अगर सांस ले रहे हैं तो ये हमारे पूर्वजों के त्याग और बलिदान का नतीजा है। आइए अब हम कक्षा पाँचवीं की छात्रा सानवी उपाध्याय द्वारा हिंदी में एक ओजस्वी भाषण सुने। वंदे मातरम। हम तिरंगा फहराएंगे, भक्ति गीत भी गुनगुनाएंगे। हम तिरंगा फहराएंगे, भक्ति गीत भी गुनगुनाएंगे, पर वादा करें कि हम इस देश को दुनिया का सबसे प्यारा देश बनाएंगे। आदरणीय मुख्य अतिथि रेवरेंड फादर, आदरणीय सिस्टर्स, आदरणीय शिक्षकगण और मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम इस स्वतंत्र भारत का 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए यहाँ एकजुट हुए हैं। सर्वप्रथम मैं ईश्वर का धन्यवाद करती हूँ जिनके इस असीम कृपा से आज हम इस स्वतंत्र भारत में सांस ले पा रहे हैं। साथ ही साथ उन सारे शहीदों को नमन करती हूँ जिन्होंने अपने अमूल्य जीवन का बलिदान देकर हमें इस आज़ाद भारत में जीने का अधिकार दिया। लाख गिरकर उठने की हिम्मत आई है, लाख गिरकर उठने की हिम्मत आई है, वीरानों से गुजर कर जन्नत पाई है। यूं ही नहीं मिली ये आज़ादी हमें, सैकड़ों कुर्बानियां देकर हमने ये दौलत पाई है, हमने ये दौलत पाई है। थैंक यू शानवी। आइए इसी संदर्भ में हम खुशबू टीचर द्वारा देशभक्ति से ओतप्रोत
देशभक्ति से ओतप्रोत स्वतंत्र भारत की पुकार नामक एक कविता सुने। आज हिमालय की चोटी से भगवा ध्वज लहराया है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब में भाईचारा है। आज हिमालय की चोटी से भगवा ध्वज लहराया है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब में भाईचारा है। वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। ऐसी ही भावनाओं से ओतप्रोत आज हमारे विद्यालय के बच्चे आपके सामने एक देशभक्ति से भरे गीत पर नृत्य प्रस्तुत करने जा रहे हैं। देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना देश चाहिए। देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए। देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए। सिलसिला ये बाद मेरे यूं ही चलना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए। मेरी नस नस तार कर दो और बना दो एक सितार, राग भारत मुझ पे छेड़ो झंझनाओ बार बार। देश से ये प्रेम आँखों से छलकना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए। शत्रु से कह दो जरा सीमा में रहना सीख ले, ये मेरा भारत अमर है सत्य कहना सीख ले। शक्ति को बढ़कर दिखाना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए। जय जय भवानी जय भवानी। भूलू ना एक क्षण तुझे, रक्त की हर बूंद तेरी है तेरा अर्पण तुझे। युद्ध ये सम्मान का है मान रहना चाहिए, कहे हर यार भारत ये रहना चाहिए। हमारे देश के लोगों की भाषा, वेशभूषा, संस्कृति और आध्यात्म
सब कुछ बहुत ही प्यारा है, तो क्यों ना हम अपने इतने प्यारे देश के सम्मान में कुछ गाएं और गुनगुनाएं। प्रस्तुत है हमारे सेंट जोसेफ की अध्यापिकाओं के द्वारा ये प्यारा सा गीत। Teachers, now I invite Aradhya Singh to deliver speech in English. Good morning, honorable chief guest, respected teachers, and my dear friends. First of all, I would like to wish you all a very happy Independence Day. Today we are gathered here to celebrate 75th Independence Day. This is really a great national event. Independence Day holds lot of significance in the lives of Indians, as on this day we have got freedom after a long struggle of thousands of freedom fighters and great leaders like Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, Netaji, Subhash Chandra Bose, Chandrasekhar Azad, Lala Lajpat Rai and many more. They all sacrificed their lives to get independence from British, who ruled over the country for more than 200 years. Thank you Aradhya. We Indians believe in the slogan of Vasudev Kutumbakam and care for the whole world. Now I request Subrang sir to sing redemption song. But my hand was
Thank you, sir, for your beautiful song. Now, I would like to invite Reverend Father Sanjay Bharti to share his blessings upon us. Respected Sister Lovely, the manager of the school, Sister Litty, the vice principal, Sister Sushma, Sister Lima, and other sisters, and my dear teachers and students, some are here and some are at home, they are not present here, and supportive staff aur yahan pe upasthit sabhi pyare bhai aur behno aur bachcho, aap sabko swatantrata divas ki dher sari shubhkamnaye arpit karta hun. Aur aaj ka yeh din 75va swatantrata divas hum log mana rahe hain, aur aaj ka din hame bulata hai हमारे सारे रंग रूप जाति किसी भी प्रकार के भेदभाव को तोड़कर छोड़कर एक साथ आने के लिए. प्रस्तुत है आपके सामने यह लघु नाटिका. मैं करोना हूँ. आप सभी का हाथ मिला के स्वागत करता हूँ. क्या कोई हाथ मिलाएगा मुझसे? क्या कोई हाथ मिलाएगा? कोई बात नहीं, मैं तो हवा में भी हूँ. मैं कोरोना हूँ, मुझसे दूर ही रहना. नहीं बचा है संसार का कोई भी कोना कोना. मैं कोरोना हूँ. अरे ये क्या, ये तो आ गया कोरोना. जगा दिया ना आपने कोरोना को, जगा दिया. अब हमें इसको झेलना पड़ेगा, नहीं सो सकते हम. जागना पड़ेगा हमें, जागना पड़ेगा. इस कोरोना ने हमारे सामाजिकता पर इतना अधिक प्रहार किया है. कितने सालों से, ढेर साल से ज्यादा का समय होता आ रहा है, ना हम आपस में मिल पाए हैं, ना त्योहारों को मना पाए हैं, ना ही किसी के गम में शरीक हो पाए हैं, है कि नहीं? तो क्यों करते हैं हम ऐसा? अब तो इस कोरोना का असर झेलना पड़ेगा. बेचारे बच्चे, क्या करें, मासूम होते हैं ना, उन्हें तो कुछ पता नहीं कोरोना का. लेकिन इस कोरोना काल में, लॉकडाउन की अवस्था में, ना तो ऑनलाइन क्लासेस ठीक से चल पा रही हैं और ना ही बच्चों को मोबाइल और इंटरनेट की सुविधा ठीक से मिल पा रही है, जिसके कारण शिक्षा के लिहाज से हमारे बच्चे बहुत पीछे चले गए हैं. हम इस नाटक के दूसरे दृश्य में देखेंगे शिक्षक और छात्र की परेशानियों की कुछ अवस्थाएं. तो आइए देखते हैं. Yeah.
राज प्लीज पढ़ाई पर ध्यान दीजिए बेटा। बेटा बुक खोलने को बोला है। बुक खोलिए, हिंदी पाठमाला भाग 5 पाठ 10 फूल का मूल्य। आप सभी ने ओपन कर लिया बेटा, खोल लिया बुक? ओके। पाठ का शीर्षक है फूल का मूल्य। इस पाठ में हम पढ़ेंगे बेटा कि फूल का कोई मूल्य नहीं होता, अपितु भाव और पेज नंबर। टीचर बेटा क्लास ओवर होने को आई और आप अभी पेज नंबर पूछ रहे हैं। 10 मिनट और वेट कीजिए बेटा, 10 मिनट इंतजार कीजिए, क्लास ओवर करने के बाद मैं आपको बताऊंगी पेज नंबर। ओके टीचर। ओके टीचर। ओके बेटा। ओके प्लीज होमवर्क नोट कीजिए बेटा। इट इज नेटवर्क प्रॉब्लम बेटा, मैं आप लोग के क्लासरूम में सेंड कर दूंगी। ओके ओके टीचर। प्लीज लीव द क्लास बेटा। थैंक यू टीचर। बाय टीचर। हैव अ गुड डे टीचर। इन लोगों को पेज नंबर नहीं सुनाई देता, ये जरूर सुनाई देता। ओके टीचर। बाय टीचर। बाय टीचर। ओके थैंक यू। अच्छा क्या बात है? अरे मेरे घर में एक बूढ़ी माँ है, उनको कोरोना हो गया है। ओह घबराइए मत, आप आके उनको ले जाइए। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं अभी तुरंत आपको एम्बुलेंस भेज रही हूँ। जी जी जल्दी आइए जल्दी। ठीक है ठीक है। माँ डॉक्टर आ रहे हैं आपको ले जाने, वही देंगे आपको खाना पानी। सिस्टर। यस डॉक्टर। अभी अभी मिस्टर मनीष का फोन आया है, उनकी माँ की तबीयत बहुत खराब है, कृपया एम्बुलेंस ठीक कर दीजिए, तुरंत हमें जाना पड़ेगा कोइराजपुर। ठीक है डॉक्टर साहब, मैं अभी इंतजाम करती हूँ। ठीक है मैं मास्क लगा लेता हूँ आपको।
हरीश बोल रहा हूँ। क्या आप कोयराजपुर से बोल रहे हैं? जी मैं कोयराजपुर से बोल रहा हूँ। हाँ आपकी माता जी यहाँ पर आई थी ट्रीटमेंट के लिए। हाँ वो आई थी। हाँ अब वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। अरे वाह बढ़िया। आप उन्हें आकर ले जा सकते हैं। जी मैं अभी आता हूँ मैं आ रहा हूँ। ठीक है। कहाँ है मेरी माँ? ये है। अरे ये है। हाँ वो बिल्कुल ठीक हो गई है। बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने मेरी माँ की जान बचा ली। ये हमारा फर्ज है, ये अच्छी हो गई, ये हमारा सौभाग्य है। बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। अगर आप लोग नहीं रहते तो मेरा देखभाल कौन करता? ये तो हमारा फर्ज है। सदा सुखी रहो बेटा, सदा सुखी रहो। चलिए इस प्रकार से हमने देखा कि इन सारी परिस्थितियों में कोई ना कोई कोरोना से परेशान है। आज कोरोना हमारे बीच आ चुका है, हम जानते हैं कि वो हमारे साथ है, तो हमें क्या करना चाहिए? क्या डर कर घरों में बंद होना चाहिए? हाँ बंद होना चाहिए, लेकिन क्या अपने परिवार के सदस्यों का साथ छोड़ देना चाहिए? कोरोना हमारे बीच है तो हमें स्वयं को इससे सुरक्षित रखते हुए दूसरों की भी सेवा करनी है, दूसरों को भी ध्यान से रखना है, उनसे अलग नहीं होना है। सो प्लीज ऑल ऑफ यू वियर योर मास्क, वियर योर मास्क। वॉश योर हैंड्स रेगुलरली फॉर 20 सेकेंड्स। कीप सोशल डिस्टेंस, यूज सैनिटाइजर्स रेगुलरली, गेट वैक्सीनेटेड एंड बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम कोरोना वायरस, टेक हेल्दी फूड। आफ्टर टेकिंग कोरोना वैक्सीनेशन ऑल्सो प्लीज फॉलो कोरोना प्रोटोकॉल्स, स्टे एट होम। लास्ट बट वेरी इंपॉर्टेंट, थिंक पॉजिटिव एंड बी हैप्पी। थैंक यू, थैंक यू। थैंक यू टीचर्स फॉर योर वंडरफुल स्किट। गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, गुड मॉर्निंग टीचर्स। On this 75th anniversary of our independence, I want to wish you all a very happy and meaningful Independence Day. As I am not present with you, I would like to send you my greetings and blessings from my home here in Kerala. Yes, it is Independence Day for most of us. Actually, for all of us, it means something that happened a long time ago. We have no memories of the struggles, the pains, the sacrifices, the hopes and dreams of our great leaders. Leaders like Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, and many others who brought us this freedom with the price of their sacrifices and their lives. It is a historical fact, and every year we remember and celebrate it, thanking them for their great sacrifices. On each occasion like this, we know that we owe them a great deal. But we seldom think about it afterwards. But we must not allow this event to be something of the past, to be celebrated once a year. Everything that made the first 15th August so memorable, so great and wonderful an event of our Indian history must be present now also. It must be present in our thoughts, dreams,
hopes and attitudes and actions. We too need to care for India and our people beyond barriers and differences. Now I would like to invite Sandhya Abhishek teacher to give vote of thanks. Honorable Chief Guest, Reverend Father Sanjay Bharti, Guest of Honor, Sister Lovely, respected Sister Litti, Sister Shushma, and Sister Lima, all teaching and non-teaching staff, parents, and my dear children, very pleasant good morning to one and all present here. I, Ms. Sandhya Abhishek Singh, would like to propose a word of thanks to each and everyone who have contributed to the success of today's program. On the 75th Independence Day of our country, koi bhi desh perfect nahi hota hai, usse perfect banana padta hai. Yes, I am proud to be an Indian, and this is the responsibility of each and every citizen to make our nation great. Hence, on this occasion, I extend my heartfelt thanks to our chief guest, Reverend Father Sanjay Bharti, who accepted our invitation. Thank you, Father. Thank you so much for inspirational thought and precious time that you gave us. Thank you so much, Father. I also express my heartfelt thanks to Sister Lovely, the manager of the school, for her valuable contribution. Thank you so much, Sister. I would like to express my sincere thanks to respected Sister Litti and Sister Shushma for their support and guidance. Thank you, sisters. I am greatly thankful to our teachers and staff for their support and cooperation. Thank you, everyone. I also take this opportunity to congratulate all our children for their involvement, energetic performance, and rendering their valuable time. Thank you so much, children. Last but not the least, आज स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर हमारे प्रांगण में हमारे विद्यालय के आसपास के छोटे छोटे बच्चे और उनके माता पिता भी उपस्थित हैं. मैं उन सबका धन्यवाद करना चाहती हूँ. आप सबको धन्यवाद. थैंक यू वन एंड ऑल. थैंक यू वेरी मच. फाइनली आई विल लीव विद दिस इंस्पायरिंग कोट. वो जिंदगी ही क्या जिसमें देशभक्ति ना हो. वो जिंदगी ही क्या जिसमें देशभक्ति ना हो. और वो मौत ही क्या जो तिरंगे में लिपटी ना हो. वो मौत ही क्या जो तिरंगे में लिपटी ना हो. जय हिंद जय भारत. थैंक यू एवरीवन. थैंक यू मिसेस संध्या. नाउ वी कंक्लूड आवर प्रोग्राम विद अ ब्यूटीफुल सॉन्ग सारे जहां से अच्छा. आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू ज्वाइन विद अस टू सिंग दिस सॉन्ग. Yeah.
जिन्नत देने की।